दोस्तों अब टाइम हमें ये माइक्रोवेव ठीक करने के लिए इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें जो है साउंड आ रहा है, तो इसमें प्रॉब्लम मोटर का है। आप देख सकते हैं मोटर का साउंड आ रहा है, तो इसका मोटर चेंज करना शुरू हो रही है। इसका मोटर हमने इधर से निकाल लिया है। अब ये मोटर लाएंगे दूसरा ला कर चेंज करके आपको दिखाते हैं। फिर मैं नया मोटर लेकर आया हूँ, इसको लगा कर फिर देखते हैं। तो फाइनली हमने मोटर स्टार्ट कर दिया है इसका, अब देख सकते हैं। अभी साउंड चालू करें, चालू करके देखते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं, साउंड जो आ रहा है तो खत्म हुआ कि नहीं। तो दोस्तों ने बोर्ड में लगा दिया, अभी चालू करते हैं। 30 सेकंड का टाइमर सेट किया था, तो अभी चेक करते हैं हम। तो आप देख सकते हो ये सैमसंग का माइक्रोवेव था, इसमें प्रॉब्लम था नॉइस का, तो फैन मोटर का प्रॉब्लम था, फैन मोटर में चेंज कर दिया। अभी देखिए स्मूथली चल रहा है, कुछ साउंड नहीं आप भी सुन सकते हो। तो आपका भी अगर माइक्रोवेव में नॉइस का साउंड है तो समझिए उसका फैन मोटर खराब है, फैन मोटर चेंज करेंगे ठीक है।